माँ, माँ, बहुत भूख लगी है हमें, खाना दो ना। हाँ माँ, बहुत भूख लगी है, खाना दो ना। बच्चों, मैं क्या करूं? आज मकर संक्रांति है, दाना लेने जाऊं तो कैसे जाऊं? माँ, बहुत भूख लगी है, अब रहा नहीं जाता, खाना दो ना। मेरे बच्चों, मैं अभी दाना लेके आती हूँ। मकर संक्रांति। ओ, मैं फंस गई हूँ पतंग की डोर में। मेरे पंख में अटका है तलवार की धार सा माचा। मैं छटपटा रही हूँ, दर्द से तड़प रही हूँ। खून बह रहा है मेरे शरीर से। आसमां और धरती के बीच में लटक रही है मेरी जान, और अटक रही है मेरी सांस। बचाओ मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। मेरे मासूम बच्चे भूखे हैं, वो मेरा इंतजार कर रहे हैं। है कोई जो मुझे बचाए? बचाओ। हेलो शिवभट्ट। हाँ बोलिए। सर, हमारे बिल्डिंग में एक पिजन अटक गया है। ओके, कहाँ पर है ये? वो पूरा फट गया है, उसका पंख और झाड़ पे लटक रहा है अभी। हाँ, मैं मेरे वॉलंटियर्स को इन्फॉर्म कर देता हूँ, अपनी लोकेशन भेज दीजिए। हाँ ठीक है, मैं अभी मैसेज में भिजवा देता हूँ। या थैंक यू। वेलकम।